दोस्तों इस वीडियो में आप सब देख सकते हैं कितना मजा आएगा। बहुत गजब का वीडियो है भाई, लोग वीडियो को लास्ट तक देखा डॉक्टर साहब, ऐसे ही खांसता रहता है दिन भर। इसका खांसी किसी तरह से ठीक कर दीजिए। वीडियो को लास्ट। अबे तू टेंशन मत ले, आज साले को ऐसा इंजेक्शन लगाऊंगा कि जिंदगी भर के लिए खांसी चला जाएगा। तुम इसका पैर पकड़ो। तुमको पता था इतना खतरनाक खांसी है तो इसको बंद कर रखना चाहिए था। वीडियो को लास्ट और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी है। वीडियो सारी बहाने